जय हिंद दोस्तों। टेस्क्यू डी फॉर ड्राई कफ, ये सूखी खांसी के लिए अच्छी दवा है। ये ब्लू क्रॉस लेबोरेटरीज प्राइवेट लिमिटेड कंपनी द्वारा ये बनाई गई है। 100 ml की बोतल होती है। ये आपको मात्र 88 रुपीज़ में मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल हो जाएगी। तारीख डेट आप चेक करके लें। ये अगर ज़्यादा खांसी है तो 10 ml ले सकते हैं 3 टाइम, और कम है तो 5 ml भी ले सकते हैं। ज़्यादा खांसी होने पर अपने डॉक्टर से मिलें। ये शुगर फ्री होती है।